आज मैं गया था एलजी का वॉशिंग मशीन देखने के लिए, चेक करने के लिए कि उसमें ड्रायर नहीं चल रहा था। तो देख सकते हैं यही वो मशीन है। देख सकते हैं सबसे पहले हमने इसको खोला और चेक किया तो इसका जो ढक्कन होता है वो टूट गया था। इसके वजह से जो इसका कपलिंग होता है जो लाइट का, वो आपस में टच नहीं कर रहा था। इसके वजह से जो ड्रायर है वो चल नहीं रहा था। तो देख सकते हैं हम इसको डायरेक्ट करके इसको देखेंगे बिल्कुल चला के, ताकि हमारा ये ड्रायर चल रहा है कि नहीं चल रहा है। देख सकते हैं हमारा चल रहा है बिल्कुल।